जय श्री राम, जय जय सीताराम। आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। करके हर निशिचर चरहि दुष्ट जंतु बन भूर। विष वाटिका की सोह सुत सुभग सजीवन मूर। सियावर रामचंद्र की जय। हाथी, सिंह, राक्षस आदि अनेक दुष्ट जीव जंतु वन में विचरते रहते हैं। हे पुत्र, क्या विष की वाटिका में सुंदर संजीवनी बूटी शोभा पा सकती है? बनहित कोल की रात किशोरी, रची बिरंची विषय सुख भोरी। पाहन कृम जिम कठिन सुभाओ, तिनहि कलेश न कानन काऊ। वन के लिए तो ब्रह्मा जी ने विषय सुख को न जानने वाली कोल और भीलों की लड़कियों को रचा है, जिनका पत्थर के कीड़े जैसा कठोर स्वभाव है। उन्हें वन में कभी कलेश नहीं होता। कै तापस तिये कानन जोगु, जिन तप हेतु तजा सब भोगु। सिए बन बसहि तात केहि भांति, चित्र लिखित कपि देखि डेराती। अथवा तपस्वियों की स्त्रियां वन में रहने योग्य हैं, जिन्होंने तपस्या के लिए सब भोग तज दिए हैं। हे पुत्र, जो तस्वीर के बंदर को देखकर डर जाती है, वह सीता वन में किस तरह रह सकेंगी? सुर सर सुभग बनज बनचारी, डाबर जोग की हंस कुमारी। अस विचार जस आयसु होई, मैं सिख देव जान की सोई। देव सरोवर के कमल में विचरण करने वाली हंसनी क्या गड़ैयों में रहने के योग्य हैं? ऐसा विचार कर जैसी तुम्हारी आज्ञा हो, मैं जानकी जी को वैसी ही शिक्षा दूंगी। जासिए भवन रहई कहाँ अम्बा, मोहि कहाँ होई बहुत लंबा। सुनी रघुबीर मातु प्रिय बानी, शील स्नेह सुधा जनुषानी। माता कहती हैं, यदि सीता घर में रहे तो मुझको बहुत सहारा हो जाए। श्री रामचंद्र जी ने माता की प्रिय बाणी सुनकर, जो मानो शील और स्नेह रूपी अमृत से सनी हुई है, कह प्रिय वचन विवेक मैं कीन मातु परितोष। लगे प्रबोधन जान की, प्रगट विपिन गुण दोष। सियावर रामचंद्र की जय। विवेक में प्रिय वचन कहकर माता को संतुष्ट किया। फिर वन के गुण दोष प्रकट करके वह जानकी जी को समझाने लगे। मातु समीप कहत सकुचाई, बोले समय समुझ मन माही। राजकुमार सिखावन सुनऊ, आन भात जिये जनि कछु गुनहु। माता के सामने सीता जी से कुछ कहने में सकुचाते हैं, पर मन में यह समझकर कि यह समय ऐसा ही है, वे बोले, हे राजकुमारी, मेरी सिखावन सुनो, मन में कुछ दूसरी तरह न समझ लेना। आपन मोर नीक जो चहु, बचनु हमारे माने गृह रहु।
आयस मोर सासु सेवकाई, सब विधि भामिनी भवन भलाई। जो अपना और मेरा भला चाहती हो तो मेरे वचन मानकर घर में रहो। हे भामिनी, मेरी आज्ञा का पालन होगा, सास की सेवा बन पड़ेगी। घर रहने में सभी प्रकार से भलाई है। यही ते अधिक धर्म नहीं दूजा, सादर सास ससुर पद पूजा। जब जब मातु करही सुधि मोरी, हुई है प्रेम बिकल मति भोरी। आदरपूर्वक सास ससुर के चरणों की पूजा करने से बढ़कर दूसरा कोई धर्म नहीं है। जब जब माता मुझे याद करेंगी और प्रेम से व्याकुल होने के कारण उनकी बुद्धि भोली हो जाएगी, तब तब तुम कही कथा पुरानी, सुंदर समुझायऊ मृदु बानी। कहु सुभाव सपत सत मोही, सुमुख मातु हित राखहु तोही। हे सुंदरी, तब तब तुम कोमल बाड़ी से पुरानी कथाएं कह कह कर इन्हें समझाना। हे सुमुखी, मुझे सैकड़ों सौगंध है, मैं यह स्वभाव से ही कहता हूँ कि मैं तुम्हें केवल माता के लिए ही घर पर रखता हूँ। गुरु श्रुति सम्मत धर्म फलु, पाई भी नहीं कलेश। हट बस सब संकट सहें, गालो नाहुस नरेश। सिया बर रामचंद्र की जय। गुरु और वेद के द्वारा सम्मत धर्म का फल तुम्हें बिना क्लेश के ही मिल जाता, किंतु हट के बस होकर गालो मुनि और राजा नहुस आदि सबने संकट ही सहे। मैं पुण्य करी परमान पितु बानी, बेगी फिरब सुन सुमुख सयानी। दिवस जाते नहीं लागही बारा, सुंदर सिख मन सुनहु हमारा। हे सुमुखी, हे सयानी, सुनो, मैं भी पिता के वचन को सत्य करके शीघ्र ही लौटूंगा। दिन जाते देर नहीं लगेगी। हे सुंदरी, हमारी यह सीख सुनो। जो हट करहु प्रेम बस बामा, तो तुम दुख पाउब परिणामा। काननु कठिन भयंकर भारी, घोर घाम हिम बार बिहारी। हे बामा, यदि प्रेम बस हट करोगी तो तुम परिणाम में दुख पाओगी। वन बड़ा कठिन और भयानक है। वहाँ की धूप, जाड़ा, वर्षा और हवा सभी बड़े भयानक हैं। कुशकंटक मग का करनाना, चलब पया दही बिनु पद त्राना। चरण कमल मृदु मंजु तुम्हारे, मार्ग यगम भूमि धर भारे। रास्ते में कुछ कांटे और बहुत से कंकड़ हैं, उन पर बिना जूते के पैदल ही चलना होगा। तुम्हारे चरण कमल कोमल और सुंदर हैं और रास्ते में बड़े बड़े दुर्गम पर्वत हैं। कंदर खोह नदी नद नारे, अगमय अगाध न जाहि निहारे। भालू बाघ वृक के हर नागा, करहि नाद सुनि
धीरजु भागा। पर्वतों की गुफाएं, खो, नदियाँ, नद और नाले ऐसे अगम्य और गहरे हैं कि उनकी ओर देखा तक नहीं जाता। रीछ, बाघ, भेड़िए, सिंह और हाथी ऐसे शब्द करते हैं कि उन्हें सुनकर धीरज भाग जाता है। भूमि शयन बल कल बसन, असनु कंद फल मूल। ते की सदा सब दिन मिलहीं, सबहु समय अनुकूल। सियावर रामचंद्र की जय। जमीन पर सोना, पेड़ों की छाल के वस्त्र पहनना और कंदमूल फल का भोजन करना होगा। और वह भी क्या, सदा सब दिन मिलेंगे। सब कुछ अपने अपने समय के अनुकूल ही मिल सकेगा। नर आहार रजनी चर चरही, कपट बेस विधि कोटिक करही। लागही अति पहार कर पानी, विपिन विपत नहीं जाई बखानी। मनुष्य को तो खाने वाले निश्चल फिरते रहते हैं, वे करोड़ों प्रकार के कपट रूप धारण कर लेते हैं। पहाड़ का पानी बहुत ही लगता है, वन की विपत्ति बखानी नहीं जा सकती। ब्याल कराल बिहग बन घोरा, निशिचर निकर नारी नर चोरा। डर पही धीरज गहन सुधियाए, मृग लोचन तुम भीर सुभाए। वन में भीषण सर्प, भयानक पक्षी और स्त्री पुरुषों को चुराने वाले राक्षसों के झुंड रहते हैं। वन की याद आने मात्र से धीर पुरुष भी डर जाते हैं। फिर हे मृगलोचनी, तुम तो स्वभाव से ही डरपोक हो। हंस गवन तुम नहीं बन जोगु, सुनी अप जसु मोहि देई हैं लोगु। मानस सलिल सुधा प्रतिपाली, जियहि किलवन पयो निध मराली। हे हंसगमनी, तुम बन के योग्य नहीं हो। तुम्हारे बन जाने की बात सुनकर लोग मुझ पर अपयश देंगे। मान सरोवर के अमृत के समान जल से पाली हुई हंसली कहीं खारे समुद्र में जा सकती है। 9 साल बन बिहर नसीला, सोह की कोकिल विपिन करीला। रहु भवन अस हृदय विचारी, चंद बदनी दुख कानन भारी। नबी नाम के वन में विहार करने वाली कोयल क्या करीले का जंगल में शोभा पाती है। हे चंद्रमुखी, हृदय में ऐसा विचार कर तुम घर पर ही रहो, वन में बड़ा कष्ट है। सहज सुहृदय गुर स्वाम सिख, जो न करे सिरमान। सो पछिताए अघाय उर, अवश्य होए हितहान। सिया बर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। जय जय सीताराम।